कॉल किया यार अपनी। हेलो अंकुर जबलपुर। ये वहाँ पे फार्म हाउस टाइप के बने हुए हैं दुर्गुना नेशनल पार्क में। फ्लाइट की वीडियो है। ये टावर देखिए जिसमें लकड़ी का फर्श डला हुआ है और जिसमें डबल फ्लोर फर्स्ट फ्लोर बना हुआ है, जिसके जाने के लिए दोनों साइड से सीढ़ी बनी हुई है। इतना अद्भुत दृश्य बनाया हुआ है। दिखाऊं लाइन बनी होगी। ये आप टावर से चार साइड का नज़ारा देख सकते हैं। हेमंत भैया यहाँ पे चलो दिल यादों में बात ना नहीं कैसी ना मैंने अभी अरे अरे सुनो तो खड़ी तो हो। अच्छा पौधा है भी अच्छा है। ये खूबसूरत जंगल का नज़ारा दुर्गुना नेशनल पार्क का है जो आप इस समय देख रहे हैं। ये नदी दिख रही है, तालाब दिख रहा है और वो सामने आईआईटी कॉलेज दिख रहा है और ये टावर दिख रहा है। यहाँ से निकला कैमरामैन राजेश जैन के साथ यहाँ पे हम देख सकते हैं। हम लोग यहाँ घूमने आए थे तो पता नहीं, हम लोग सुबह से आए घूमने,
सुबह से आए तो यहाँ घूमते घूमते हो गए। रास्ता यहाँ पे घूम गए हैं। कपल्स के लिए काफ़ी अच्छा दृश्य है। यहाँ कुछ कपल्स दिख भी जाएंगे आपको। यहाँ जगह बैठने की व्यवस्था भी की हुई है। यहाँ सभी तरह के पेड़ पौधे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। और पास में यहाँ एयरपोर्ट है, तो यहाँ से इसी हवाई जहाज लैंड करता है, तो उतरते आते जाते हवाई जहाज का नज़ारा बेहद लुभावना लगता है। नेचुरल पार्क के मंकी दिख रहे हैं आपको। ये देखिए छोटे छोटे बंदर आपको बहुत ही मस्त लग रहे हैं। यहाँ और भी जानवर हैं, लेकिन आज संडे होने की वजह से लोगों की भीड़ होने की वजह से वो लोग छुप गए हैं। वो आज आपको देखने नहीं मिल सकते हैं। उनको देखने के लिए आपको कहीं और जाना पड़ेगा, किसी और बनाना पड़ेगा। साइलेंट मोड पर जाना पड़ेगा, ये बोलो। पहले क्यों नहीं बोला अपन बाइक लिया। ये डुमना नेचुरल पार्क के बीचों बीच रास्ता है, वो जो लेफ्ट साइड टर्न होती है। यहीं अधिकतर मोर और बारहसिंगा हिरण नज़र आते हैं, जो इस समय दिख नहीं रहे हैं। क्रोकोडाइल पकड़ लेगा। सामने नहीं किसी को होशियारी बता रहे थे। चीज के अनुसार आते हैं। लैंड से चीज पार्क वाले से निकल लिए।